الله الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إنا شانئك هو الأبتر وقال النبي صلى الله تعالى عليه وآله وبارك وسلم الفقر فقري آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المكين المتين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين في خمسة أتفي بها شر الوباء الحاتمة المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة ما بعدهم من نسلهم قد جاءني من قبلهم العابد والباقر والصادق والكاظم ثم الرضا ثم التقي ثم النقي ثم عسكري ثم مهدي هاديا حضرت امام الخاتمه نادي علي مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بولايتك يا عليم يا عليم يا عليم آئیے ہم اور آپ مل کر سب سے پہلے نبی اور آل نبی کی بارگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کریں پڑھیں اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل محمد و بارک وسلم صلاة و سلاما علیک یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ و آلہ و بارک وسلم عزیزان محترم سرزمین کلکتہ کا یہ مرکزی اجلاس جو اپنی شان و شوکت کے ساتھ آج یہاں منعقد ہو چکا اور کل صبح صادق تک یہ جاری و ساری رہے گا پاک سرکس کی سرزمین پر یہ جلسہ یہ اجلاس یہ جشن سرکار عالم پنا سرکار وارث پاک اعظم اللہ ذکرہ ونور اللہ مرقدہ ہو رہا ہے ہوتا تھا اور صبح قیامت تک ہوتا رہے گا اس ذکر کے قیامت تک جاری رہنے کی قرآن میں بس ایک ہی دلیل ہے اے حبیب ہم نے تمہیں کوثر عطا کیا ہے جب تک سہرا کے بیٹے روئے زمین پر موجود رہیں گے یہ کوثر کا فیضان جاری ہو سکتا ہے یہ ذکر ہو رہا ہے ہوتا ہے اور ہوتا رہے گا ہزاروں یزیدیت ایڑیاں رگڑ کر اپنی موت مر جائیں گی مگر حسین کے بیٹوں کا ذکر کل بھی تھا آج بھی ہے قیامت تک جاری رہے گا بے شک کائنات عالم اس بات پر گواہ ہے تاریخ انسانیت گواہ ہے تاریخ اسلام گواہ ہے میرے سامنے گلی میں سے اٹھ کر آنے والا مجمع نہیں ہے میرے سامنے پڑھے لکھوں کا مجمع سبحان اللہ سبحان اللہ میرے سامنے بیٹھنے والے گرچہ کسی مکتب میں نہ بھی بیٹھے ہوں مگر وارث پاک کے دالان دالان میں بیٹھ کر دسترخوان وارث پاک سے چند لقمے ضرور کھائے ہیں اور فقیر کی تنبیہ سے اگر کسی کے پیٹ میں ٹکڑا چلا جائے تو دنیا دیکھتی ہے کہ وہ معین الدین چشتی ہو جاتا ہے وہ خواجہ عبدالعزیز ہو جاتا ہے پھر عالم یہ ہوتا ہے وہ دنیا کے بلانے پہ نہیں جاتا اللہ خواجہ اس کے بلانے کو سبحان اللہ سبحان اللہ تو فقیر کی تنبیہ
जमीन का एक टुकड़ा जबानों की तासीर बदल देता है, हल्क में नूर पैदा कर देता है। तो हम तो वो हैं जो वारिसे पाक के गलियारों में आस्ताने में हो तब भी, अपने घर में हो तब भी टुकड़े वारिसे पाक के ही खा रहे हैं, वारिसे पाक के घर के ही खा रहे हैं, आपके अजदादों अकराम के ही खा रहे हैं, आपके वालिदा सैयदए कायनात के ही टुकड़ों के कायनात फल रही है। एक जहरा की चक्की है जिसके चक्कर से कायनात आलम का निजाम आज तक चल रहा है। तो जो इस दस्तरखान पे आकर थोड़ी देर बैठ जाए, खुदा की कसम फिर दुनिया में किसी दर्जगाह में न भी बैठा हो तो वो अच्छे अच्छे आलिमों के इल्म के बराबर हो जाया करता है। इसलिए कि दर्जगाहें किताबों से पढ़ाती हैं और अल्लाह का फकीर, अल्लाह का आशिक, अल्लाह का बंदा, अल्लाह का वली जब पढ़ाता है तो उसे किताबों की जरूरत नहीं होती, वो निगाहें डालता है और अपने निगाहों के कूजे से खाली दिलों के पैमाने को भर दिया करता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारे सामने ये ठाठे मारता हुआ वारिसे पाक के परवानों का मजमा, वारिसे पाक के दीवानों का मजमा, वारिसे पाक के चाहने वालों का मजमा हमारे सामने सद्दू मियां तशरीफ फरमा है। नकीबे जमन आरिफ हसन तशरीफ फरमा है। अल्लामा असलम मीनाई से सुन रहे थे आप और अभी एक बात शेयर दी थी कि जो वारिस का बीमार होता है, जो दरे वारिस का बीमार हो जाए, जिसे वो बीमार कर दे, जिसे वो अपना बीमार कर दे, सबको ही बीमार नहीं होता, जिसे वो अपना बीमार कर दे, जब अली किसी को बीमार करे तो मालिक सभी का मार होता है। मैं तो ये कहता हूँ कि वारिस से पाक सबको अपना बीमार कर ले, जिससे वो बीमार कर ले तो फिर बीमारी उससे घबरा के चली जाती है, बीमारी उसके करीब रहती नहीं है जी। और फिर ये तो अल्लाह की आजमाइश है ना, इसे कितना आजमाया जाए। हाँ मैंने भी मुलाकात की, मुझे भी नहीं पता जबकि फोन पे गुफ्तगू हुई, मैंने भी मुलाकात की तो गुफ्तगू से जो नकाहट महसूस हुई तो पता चला कि हाँ काफी दिनों से जिस तरह अदालत में है फिर भी अपने मालिक के दर्शों के देखने के लिए बार बार आ रहे हैं। और होना भी ये चाहिए, वफादार कुत्ता वही होता है जो मालिक के दर पे चौकन्ना होकर एकदम मुस्तैद होकर खड़ा रहे, और जब मालिक के दर पे कोई वफादार बन के खड़ा होता है फिर कुरान कहता है असाबे कहा तुम जन्नत में जाओगे तो तन्हा नहीं जाओगे, जो दरवाजे पे बैठा हुआ है वो भी तुम्हारे साथ जाएगा। तो ये तो गुलामी की सनद वाले से बात दे रहे हैं और परवरदिगार आलम सबको यही सनद अता करे। अजीजान मोहतरम मैंने आज ये जहन में ये ख्याल, बाकी को सरकार की मर्जी है जो बुलवाएं और जो वो चाहे वो वही बोलता, मेरे जहन में ये ख्याल बनाया है कि आज थोड़ा सा फकीरी पे गुफ्तगु हो जाए, थोड़ा इश्क पे गुफ्तगु हो जाए, इसलिए कि जमाना इश्क और अक्ल में बड़ा टकराव है, इस पर आमने सामने खड़े हैं। अच्छा इस दौर में नहीं, रोजे अव्वल से इस पर अब कहला रहे हैं, इस कह रहा था सजदा कर, अक्ल कह रही थी मैं आपसे हूं, मिट्टी से है ना, इस कह रहा है इब्राहिम
इश्क गालिब हुआ, इब्राहिम खलील हो गए, इब्राहिम खलील हो गए, इस्माइल जबी हो गए, इश्क गालिब रहा, यूसुफ का हुस्न मिस्र के बाजारों में चमका, इश्क गालिब रहा, मूसा दरबारे फिरौन में सरबुलंद रहे, इश्क गालिब रहा। जनाबे ईसा को देखो, अल्लाह ने वो परवाह अता की जिब्रील के जरिए कि आज तक जिंदा महफूज रखा। तो इश्क और अब्र रोजे अव्वल से टकरा रहे हैं, टकराते रहेंगे, बस फर्क ये है अब्र कहती है ये आग है, इश्क कहता है आग तो है आपका मालिक ऊपर बैठा हुआ, वो देख रहा है, तारीख गवाह है अच्छी तरीके से। जी अर्श वाला, बुलंदियों वाला रब्बे कायनात, खालिके कायनात तशरीफ फरमा है, जब भी उसकी तरफ इशारा होगा तो बुलंदी की तरफ जो है मुशीर किया जाएगा। इशारा जितना अल्लाह फरमाता है, मैं अर्श वाला हूँ यानी मैं बुलंदी वाला हूँ, मैं ऊंचाई वाला हूँ। तो दुनिया देख रही थी ना कि जनाबे इब्राहिम को पकड़कर नमरूद के सामने लाया गया, नमरूद के सामने खड़ा किया गया। तो दो मिनट सोच लीजिएगा, समझ लीजिएगा, फिर मैं आगे चलूं जल्दी से। क्या इब्राहिम नमरूद के सामने है, इल्जाम क्या है, हमारे खुदाओं को नुकसान पहुंचाया, इब्राहिम का जवाब क्या है, अगर वो खुदा है तो उनसे पूछो नुकसान किसने पहुंचाया, हमसे क्यों पूछते हो, जिसके गले में बड़ा सा हथौड़ा है उससे पूछो कि इन खुदाओं को किसने नुकसान पहुंचाया, इन्हें किसने जान लगाई। तो ये खुद बोले कि वो बोल नहीं सकते, अगर वो बोल देते तो हम उनसे पूछ लेते, इसीलिए तो तुमसे पूछ रहे हैं। इब्राहिम मुस्कुरा के बोले, जो बोल नहीं सकता वो तेरी हिफाजत कैसे कर सकता है, जो बोल नहीं सकता वो तुझे रिस्क कैसे दे सकता है, जो बोल नहीं सकता वो तुझे तुझे औलाद कैसे दे सकता है। ये गुफ्तगु चल ही रही थी कि इल्जाम साबित हो गया कि वो इब्राहिम के सिवा कोई नहीं हो सकता जिसने यह हरकत की होगी। तब इसे सजा क्या दी जाए, किसी ने कहा हाथ पैर काटो, किसी ने कहा गर्दन काट दो, किसी ने कहा घोड़े मारो, पानी का बोतल ले आओ, किसी ने कहा शहर बदल करो। तब वहां एक बूढ़ा सर के चादर रखे बैठा था, कि जब सब बोल उठे तो उसने अपने चेहरे से नकाब उठाया और उठाने के बाद का मैं बताऊं कहा क्या, कहा इसने हमारे खुदा की हमारे खुदाओं की बेइज्जती की है, इसलिए सजा इसकी हो कि आग जलाओ, आग में फेंक दो ताकि ये जल जाए। अब समझे रब्बुल इज्जत ने कयामत में अपने दुश्मनों के लिए आग की सजा क्यों करार दिया, इसलिए कि ये उसका फैसला नहीं है कि खुदा के दुश्मन आग में जले, ये बातिल खुदा के मानने वालों का फैसला है कि जो खुदा का दुश्मन होगा वो आग में जलेगा। अब अगर कयामत में उसने अपने दुश्मनों को आग में डाला तो कोई अकल नहीं लगा सकता कि भाई आग में क्यों डाल रहा है, फैसला तुम्हारा, तजवीज तुम्हारी, सजा तुमने कहती है, वो तो सिर्फ उस सजा पर अमल करवा रहा है। कहते हैं कि आग कैसी जलाई जाए, इतना ईंधन कहां से लाएं, पूरे इलाके में ये ऐलान कर दिया गया कि हमारे खुदाओं की एक ने तौहीन की है, आग जलाई जा रही है, जो इसमें हिस्सा लेगा उसको अपने हिस्से के मुताबिक अज्र मिलेगा। कहते पूरे इलाके के शहर के लोग एक एक मन दो दो मन एक एक ट्रॉली दो दो ट्रॉली लकड़ियां ला के जमा करने लगे, कोई कह रहा था बेटा हो जाए मैं लकड़ी दे रहा हूँ, कोई कह रहा था घर बन जाए मैं लकड़ी दे रहा हूँ, कोई कह रहा था खुला काम हो जाए मैं लकड़ी, यहाँ तक के बुढ़िया के पास रोटी बेलने का जो है चौका था तब वो ला के डाल दिया उसने और अपनी मन्नत मान ली। कहते हैं जब आग लगाई ना और इस कदर बदल हुई आग के लगाने वाले आग को करीब नहीं जा पा रहे थे, तो यहाँ से ये हुआ कि जब आग के करीब नहीं जा रहे हो तो इन्हें डालोगे कैसे। तो फिर वही बूढ़ा सर पे चादर डाले बैठा था, उसने कहा सर ने कह लिया, कहा का मेरी सुनो, मैं जमीन बनाओ बुले उसने इब्राहिम को रखो और जल्दी से आग की तरफ फेंको, ना तुम्हें आग के करीब जाना होगा, ना आग तुम्हें तकलीफ पहुंचाएगी, ना नुकसान पहुंचाएगी। तो ये बहुत अच्छी बात बताई तुमने, मंजनीक बनाई गई, उसमें इब्राहिम को रखा गया, मंजनीक खींचा गया और जनाबे इब्राहिम आग की तरफ चले, जो मैं अपने मकाम मंजिल पे आ गया। इब्राहिम आग की तरफ चले यानी गुलेर से
मंजनीर से निकलकर आग तक जाने का जो समय है 2 मिनट 10 सेकंड 10 सेकंड 15 सेकंड 20 सेकंड, उसी दरमियान इब्राहिम मंजनीर से निकले आग की तरफ चले। वहां अर्श पर जिब्रील अमीन ने परों को समेटा और समेट देगा पर्वत निकाल, एक ही तो खलील है, अगर ये भी मारा गया ये भी जला दिया गया तो तुझे हम कहेगा कौन? तो जिब्रील फिर चाहते क्या हो, कह तो मैं जाके खलील की मदद करूं, मैं जाके खलील का साथ दूं, मैं जाके इब्राहिम की कुछ मदद करूं, कुछ हेल्प करूं, मैं जाके उनके लिए कुछ मुश्किल को कम करूं। जिब्रील खलील मेरा है, फिक्र तुझे है, जा देख मेरा खलील क्या करता है। जिब्रील आए और उसी हवा में विदिन नो टाइम पीरियड जनाब इब्राहिम से कहा, ऐ अल्लाह के खलील, ऐ इब्राहिम, ऐ अल्लाह के नबी, ऐ अल्लाह के रसूल, ये आपकी तरफ जा रहे हैं, अभी आप जिसको लगेगी तो जरा ये तो बताइए, कोई हाजत, कोई तमन्ना, कोई मुराद, कुछ चाहिए, कोई मदद? अब जनाब इब्राहिम अगर कह दें कि हाँ मदद की जरूरत है तो हर किस बात पे आए, रब नाराज ना हो जाए कि खलील मेरा मदद किसी और से जा रहा है, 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 है। और अगर ये कह दें मुझे मदद की जरूरत नहीं तो अल्लाह नाराज हो जाए कि सिर्फ मैं हूँ अल्लाह समझ हर एक शय से बेनियाज, सिर्फ मुझे किसी की मदद की जरूरत नहीं, तू मखलूक है, तुझे तो मदद की जरूरत होगी। तो आप कहें क्या? हाँ कहें तो मुश्किल, ना कहें तो मुश्किल। दिमागे नबूवत ने काम किया और फकीरी का राज न जमीन पर न आसमान पर बल्कि हवा में जिब्रील अमीन के सामने खुला। क्या पता है जनाब इब्राहिम ने जवाब दिया, जिसकी हाजत है वो देख रहा है, वो हाजत को पूरा करने वाला है, जिसकी हाजत है, जिसकी मदद दरकार है वो मेरे इस हाल को देखने वाला है। कहते आवाज निकली ना कि जिसकी मदद चाहिए वो मेरे हाल से बाखबर है, तो रब ने फरमाया या नारो कोनी फरदम व सलाम अला इब्राहिम, ऐ आग इब्राहिम पे सलामती वाली ठंडी हो जा। कहते हैं कि इब्राहिम आग में तो आ गए मगर कयामत तक आशिकान खुदा, कयामत तक फुकराए वाहे तरीकत और शरीयत और मार्फत के लिए एक संगे नीर रख दिया गया कि फकीर अल्लाह का आशिक होता है, सोचे फकीर आशिक होता है खुदा का अल्लाह का, उसको बजुज माशूक किसी से कोई न जस्तजू न उम्मीद। और सरकार आलम बना कहते हैं खुदा से भी कोई जस्तजू और तलब न रखे, इसलिए कि वो मुहिब है, वो महबूब है, हम मुहिब हैं, मुहिबो महबूब का ताल्लुक यही है कि यहाँ पे हाजत हो वहां पे हाजत वाला को खबर हो जाए। और फरमाइएगा देखिएगा क्या इब्राहिम उसकी हाजत है जो देख रहा है, आग में तशरीफ लाए ज्यादा नारा नहीं लाए, 40 दिन तक आग चली, जब 40 दिन हो गए ना तो जनाब इब्राहिम उठे और इस तरह कपड़े को झाड़ा, इस तरह झाड़ा, झाड़ के बाहर आए, जैसे बाहर आए कौम को चाहिए था कि कौम ये कहती कि साहब ये तो इतने बड़े नबी है मौजज़ा, आपसे जिंदा सलामत आ गए, जल्दी चलो इनके हाथ पे कलमा पढ़ो। कौम कहती अरे ये तो जादूगर है, ये तो काहिर है, इस पे तो आग भी असर नहीं कर रही है। सारा मजमा भाग गया, अगर बची तो एक खातून जिसका नाम है हाजरा, जिससे निकाह हुआ और खुदा ने इस्माइल जैसा बेटा आता फरमाया। अजीजाने मोहतरम समझ रहे हैं कि फकीर वो है जो सिर्फ अल्लाह पे तकिया रखता है, अल्लाह के सिवा किसी पे तकिया नहीं रखता। आशिक वो है जो सिर्फ अल्लाह से उम्मीद रखता है, अल्लाह के सिवा किसी से उम्मीद नहीं रखता। आशिक की निगाहें हमेशा अपने माशूक की तरफ होती हैं, महबूब की तरफ होती हैं, हमेशा अपने रब की तरफ होती हैं, वो दाएं बाएं नहीं देखता।
गौर कीजिएगा, जब बंदे और खुदा के बीच में वसीले आ जाए तो वो सुन्नी होता है, और जब बंदे और खुदा के बीच से वसीले निकल जाए तो फिर वो अल्लाह का फकीर हो जाता है, वो अल्लाह का आशिक हो जाता है, फिर वो अपने जमाने का वारिस हो जाता है। फिर आलम ये होता है, वो जिस तरफ निगाहें डालता है जमाने की तमाम नेमतियां उसके कदमों में डायरेक्ट अल्लाह के दीदार को कहते हैं फकीरी, अल्लाह के दीदार के हुनर के इल्म को कहते हैं फकीरी। क्या है तब फकीरी? जब खुदा और बंदे के दरमियान से तमाम पर्दे उठ जाएं, लोग सोचते हैं जो कल्लाश हो जाए वो फकीर होता है, फकीर वो होता है जो कल्लाश ना हो, जिधर निगाह डालता चला जाए जमाने की तमाम निजाम और तमाम खजाने उसके एक एक इशारे पर कायनात आलम में तकसीम होने चले। फकीर इसको कहते हैं। फकीर क्या देखे? जब जिस्म को मेराज मिलती है तो विनायत मिलती है, और जब रूह को मेराज मिलती है तो फिर फकीरी मिलती है। फकीरी रूह के मेराज को कहते हैं, विलायत जिस्म के मेराज को कहते हैं। बंदा बंदे खुदा रसूल है, और उसको महत्व
तब्दील कर दिया है। वो अपने लिए नहीं रखता, वो जो कुछ होता है मखलूक के खुदा में तब्दील कर रहा होता है, वो मखलूक के खुदा में बांट रहा होता है। गोया फकीर की ड्यूटी क्या होती है? खजाने खुदा को मखलूक के खुदा में तकसीम करना, ये ड्यूटी फकीर की होती है। यही फकीर वो नहीं जो फटे पुराने कपड़े पहन के गलियों में घूम रहा है, फकीर वो है जिसके हाथों में खजाने कुदरत ने कुंजियां दे दी हैं। वो खोजता जाता है खजाना और जिस जिस को चाहे उसे तकसीम करता जाता है, जिसे जिसे चाहे उसे नवाजता चला जाता है, जिसे जिसे चाहे उसे देता चला जाता है। जो दामन खाली लेके आता है उसके दामन को बहरे मुराद से भर देता है। बे औलाद आए औलाद की दौलत दे दे, बे रिस्क आए रिस्क की दौलत दे दे, घर में नाचाकियां लेके आए नाचाकियों से घर को हमेशा के लिए नजात दे दे, बीमार आए शिफा दे दे, मरीज आए उसे दवा दे दे। कहिए कौन? कहिए अल्लाह के खजाने हैं। और फकीर वो है जिसे इन खजानों का कुंजी बदला बना दिया जाता है। फकीर वो है जिसके हाथों में ये खजानों की कुंजियां दे दी जाती हैं। और सबसे पहले ये कुंजी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दी गई। रसूल खुदा ने ये कुंजी अली मुर्तजा हैदर कर्रान को दिया। हैदर कर्रान से हसन और हुसैन में कुंजी चली। ये फकीरी कोई भिखारी का नाम नहीं है, फक्र नाम है खजाने खुदा की कुंजी का मालिक हो जाना, अल्लाह के खजानों का मालिक हो जाना। जिधर निगाह करता चला जाए लोगों की तकदीर बदलता चला जाए, लोगों की तकदीरों को सवारता चला जाए, लोगों की तकदीरों पे बहारों के फूल खिलाता चला जाए, जिस तरफ निगाह डालता चला जाए उस तरफ लोगों की तकदीरें फैलाता चला जाए। तकदीर अपने आप में अल्लाह का एक राज है और इस राज से पर्दा नहीं उठता। ये मकान जिसे वारिसे पाक ने अपने आबाओ अजदाद से विरासत के तौर पे पाया, इस मकान को पाने के लिए बाबा फरीद गंजे शकर को 20 साल तक हू हू की सजा लगानी पड़ी। तब 20 साल तक